अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स। शाम की चाय का टेस्ट दोबारा करने के लिए आज हम आपके लिए स्नैक्स लेकर आए हैं। पोटैटो स्नैक्स बहुत क्रिस्पी क्रंची और खाने में मज़ेदार। चले चलते हैं अपनी रेसिपी की तरफ। वेलकम टू उमारा's किचन। सबसे पहले आपने 2 आलू लेने हैं, उसको अच्छे तरीके से कट कर लेना है नहायत सफाई से। और कोशिश करें यहाँ पर आपके पास नमकीन आलू हो, और मीठे आलू का टेस्ट अच्छा नहीं आएगा, स्नैक्स आपके मज़ेदार नहीं बनेंगे। आपने अच्छे तरीके से इसको कट कर लेना है। ये स्नैक्स इतने मज़ेदार और टेस्टी होते हैं कि बच्चों को आप लंच बॉक्स में और ब्रेकफास्ट में दे सकते हैं। यहाँ पर हमने अच्छे तरीके से इसका छिलका उतार लेना है। देखिए कितनी नफासत से हमने इसको कट कर लिया है। और कट करने के बाद अब हम इसको रिंग की शक्ल में कट करेंगे। नीचे हमने बाउल में पानी ले लिया है ताकि कट करने के बाद इसका कलर चेंज ना हो और अपनी शक्ल बरकरार रखे। देखिए कितना साफ़ सुथरा हमारा आलू है और बिल्कुल भी काला नहीं हुआ। आपने पानी के अंदर कट करना है और दूसरी तरफ आपने एक बाउल के अंदर पानी बॉयल होने के लिए रख देना है। ये देखिए, ये हमने रिंग की शक्ल में इसको कट कर लिया, ना ज़्यादा मोटा ना ज़्यादा बारीक। कट करने के बाद अब ना हमने जो पानी बॉयल होने के लिए रखा था उसके अंदर ये अपने आलू शामिल कर देंगे। देखिए अच्छे तरीके से हमने इसको धो लिया। धोने के बाद ये हमारा पानी बॉयल हो चुका था। अब हमने इसके अंदर शामिल करना है और चंद सेकंड के लिए इसको पकाना है। आपने फुल इसको वो नहीं करना, पकाना नहीं है, बस हल्का सा नरम करना है। और इसके अंदर 1 चम्मच के करीब हम नमक शामिल कर देंगे ताकि इसका टेस्ट नमकीन हो। ज़्यादा नहीं आपने पकाना इसको, बस चंद सेकंड के लिए। अब हमने इसको स्टेनर की मदद से इसके अंदर से निकालना है। निकाल कर किसी चीज़ पर इसको ड्राई होने के लिए रख देना है। चलें जी, अब हमने इसको के ऊपर फैला देना है। हल्का सा पानी इसके अंदर से सक हो जाए, फिर नेक्स्ट प्रोसीजर की तरफ हम चलते हैं। जितनी देर में ये ड्राई होते हैं अब हम अपनी कोटिंग तैयार कर लेते हैं। यहाँ पर हमने मैदा लेना 1 कप के करीब, और 1 चम्मच हमने कुटी हुई लाल मिर्च इसके अंदर शामिल करनी है, और 1 चम्मच हमने काली मिर्च, और 1 चम्मच ही हमने रेड मिर्च इसके अंदर शामिल करनी है। और यहाँ पर हमने हाफ हल्दी पेस्ट, हाफ अदरक लहसुन का पेस्ट और हल्दी और नमक शामिल करना है। इनको अच्छे तरीके से हमने मिक्स करना है ताकि हमारे अच्छे चटपटे से स्नैक्स बनकर रेडी हों। अब हमने जिस कप की मेजरमेंट से ये मैदा लिया था उसी कप की मेजरमेंट से हमने इसके अंदर पानी शामिल करना है। थोड़ा थोड़ा करके हमने इसको अच्छे तरीके से मिक्सिंग करनी है। बहुत ज़्यादा थिक नहीं करना आपने, बस नॉर्मल। ये देखिए, अब हम इसी तरह थोड़ा थोड़ा पानी शामिल करेंगे और इसको मेल्ट करते रहेंगे। आप इसकी कंसिस्टेंसी चेक कर सकते हैं, बहुत ज़्यादा थिक भी नहीं होना चाहिए और इसके अंदर कोई लम्स ना हो, ये ख्याल आपने लाजमी रखना है। तकरीबन हमारा 1.5 के
कप के करीब पानी इसके अंदर शामिल हो चुका है। ये अब हमने एक चमचा लेना है, चमचे के ऊपर ये बैटर लगाकर चेक करना है और फिंगर की मदद से अब हम इसको चेक करेंगे। ये देखें कितना ज़बरदस्त तरीके से हमारा मिक्सर रेडी हुआ है। ये देखें ठीक है, अपनी जगह से नहीं हिल रहा, सेंटर में लाइन आप देख सकते हैं। ये इसकी चेक करने का तरीका है। और दूसरी तरफ हमने ब्रेड क्रम लिए हैं, ब्रेड क्रम इसको क्रिस्पी क्रंची बनाने के लिए, और यहाँ पर चिकन पाउडर और लहसुन पाउडर इसके अंदर शामिल करना है को दुबाला करने के लिए, वरना ब्रेड क्रम बहुत ही फीके फीके फील होंगे आपको खाने में। इसको अच्छे तरीके से मिक्स करने के बाद ये हमारा कोटिंग का सामान रेडी हो चुका है। और यहाँ पर हमने अपने बैटर के अंदर वो पोटैटोज़ शामिल करने हैं जो हमने पहले कट करके रखे हुए थे, और फिर एक फॉर्क की मदद से इसको अच्छे तरीके से बैटर लगाना है। ये देखें जो एक्स्ट्रा बैटर होगा वो कांटे के अंदर से निकल जाएगा। और अभी हमने इसको इसके ऊपर अच्छे तरीके से कोटिंग करनी है ब्रेड क्रम की। आपने पलट पलट के इसको अच्छे तरीके से इसके ऊपर लगाना है, प्रेस करना है फिर, ताकि ये अच्छे तरीके से इसके ऊपर लग जाए। ब्रेड क्रम्ब की वजह से ही हमारे स्नैक्स बहुत मज़ेदार, क्रिस्पी और क्रंची बनेंगे। ये इसी तरह हमने सारे स्नैक्स अपने रेडी करने हैं। और इस मौके पर अगर आप हमारे चैनल पर न्यू है और फर्स्ट टाइम हमारी वीडियो को वॉच कर रहे हैं तो रिक्वेस्ट है आपसे कि हमारे चैनल को ज़रूर लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन का बटन ज़रूर प्रेस करें, ताकि नेक्स्ट आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बआसानी मिल सके। और कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा कि आपको हमारी वीडियो कैसी लगी। यहाँ पर हमने ऑयल गर्म होने के लिए रख दिया था। अब हमने अपने स्नैक्स उठाए और इसके अंदर फ्राई होने के लिए डाल दिए हैं। इसका कलर चेंज होने तक आपने इसको फ्राई करना है, जब तक इसकी क्रिस्पी और क्रंचीपन आपको नज़र ना आने लग जाए। ये देखिए कितने सब जल्दी, बहुत जल्दी ये रेडी होते हैं। अब हमने इसको निकालना है, चमचे की मदद से इसको निकाल कर हमने डिश आउट करना है। देखिए खाने में बहुत टेस्टी होंगे ये। आप बच्चों को लंच बॉक्स में इसको दें, और ब्रेकफास्ट में भी बच्चे समोसे, पकोड़े और फ्राइज़, कचौरी, इन सब चीज़ों को भूल जाएंगे, इतने क्रिस्पी और क्रंची होंगे ये। देखिए कितने कमाल के, आजकल तो वैसे ही बारिश का सीज़न है और इन स्नैक्स का खाने का मज़ा ही आजकल बारिश के दिनों में है। आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा, केचप के साथ बहुत बहुत मज़ेदार लगते हैं। एक दफ़ा हमारी इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और चलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो की तरफ। आपके लिए हम इसी तरह न्यू न्यू वीडियोस लेकर आते रहेंगे। ओके जी, अल्लाह हाफिज़। इसका क्रिस्पीपन आप चेक करें, कितना कमाल। चले मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। ओके, अल्लाह हाफिज़।